अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप लोग। मैं बिल्कुल ठीक हूँ। सुबह हो चुकी है, नाश्ता हो चुका है, अब काम हो रहा है जनाब। चाट मसाला बना रहे हैं और ये देखें आटा डाल रहे हैं पेटी में। फिर आपको दिखाती हूँ। आटा भी चक्की से आ गया है और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्ना तईना कल कौसर फसली रब्बी का बना नशाने का हुआ ना। और ये जो नीचे आटा गिरा है इसको अब हम साफ़ करते हैं। अवैस के कपड़े सफ़ेद चिटे पटक हो गए हैं। और जी ये मेरा बन रहा है चाट मसाला, जो कि पहले मैंने बनाया था तो बहुत थोड़ा हो गया था कि मैंने गिफ्ट देने ना चाट मसाले के। थोड़ी सी आंच हल्की कर दूँ। वैसे भी गाइस मसाले आप भून के डाला करें जी। तो तुम असी सलाम कर छोड़ो। जब तुम असी नाश्ता करते हैं तो नाश्ता लेट हो गया। अस्सलाम वालेकुम जी। हाँ नहीं, उन्हें सलाम का जवाब चाह देता है। वो पूछते हैं तो नाश्ता लेट हो गया। 7 बजे कर दे नाश्ता। नाश्ता 7 बजे कर दें, फिर 10 बजे की इनकी इच्छा होती है ना मासी। हाँ 11 बजे कर दे नाश्ता। नाश्ता 11 बजे कर दें, कर दे 7 बजे कर दें। अब ये नाश्ते की 11 बजे ठीक है। उधर 2 टमाटर हैं, वो कहना। ये देखें जी मेरा चाट मसाला बहुत ही यम्मी चाट मसाला बना है। और ये मैं इंशाल्लाह ताला रोज़े में अपने बहुत ही करीबी और मेहमानों को गिफ्ट करूँगी। बड़ी मेहनत से मैंने बनाया है, ठीक है गाइस। तो चिकन बात छोड़िए। हाँ ये मैंने दुआ की है दूध पे। आज जुमेरात थी तो हम लोग दुआ करते हैं अगर याद आ जाए, ना याद आए तो भूल जाते हैं। अच्छा जी पूरा किचन ये देखें, पूरा किचन सामान सारा फैला हुआ है। आस्ते आस्ते बस अब इंशाल्लाह ताला कल की तैयारी आज ज़ोरों शोरों पर हो रही है। अभी मैं चढ़ाऊँगी आलू और चिकन और चने की दाल के कटलेट। पैकेट मिल नहीं रहे तो मैं इसको ऐसे लगा रही हूँ, यूँ करके जुड़ जाएगा ना। नहीं जुड़, ये तो नहीं जुड़ रहा, लेकिन मैं पूरी कोशिश करती हूँ। रुके मैं अपने ये वाले मसाले को पहले सेव कर लूँ, नए मसाले को। इतना गरम, इतना चाट मसाला। और बाहर मैंने पैकेट का मसाला भी गाइस डाला है, क्योंकि ये बहुत हो गया ना। बहुत है ना। ये हो गया इधर और ये हो गया इधर। तो अब मैं इसको आग से जलाती हूँ और बंद जल गया जल्दी से, सारा शॉपर जल गया। ओहो नहीं ये मेरा, आई एम सॉरी गाइस, ये हैक्स मेरा कामयाब नहीं हुआ। मैंने कहा था यूँ इसको ऐसे जलाऊंगी, लेकिन तो मसाला ही जल रहा है। फिर मिलते हैं थोड़ी देर बाद। काम की जल्दी के चक्कर में गाइस सारा धनिया में जैसे ही ग्राइंड किया ना, ये देखें सूखा धनिया मैं पकौड़ों का मसाला बना रही थी, सारा ज़मीन में गिर गया। उफ़ अल्लाह, अब इसको मैं कहाँ से कैसे साफ़ करूँ। काम बजाय हल्का करने के काम मैंने बहुत ही बढ़ा दिया। और सहरी का हमारा दलिया तैयार हो गया है और आलू बॉयल हो रहे हैं। और रेड लोबिया हमारा बहुत ही यम्मी तैयार हो गया है गाइस। और अभी मैं अपने चिकन को, ये देखें पुदीना मैंने अभी अपनी क्यारी में से पुदीना तोड़ा है। लहसुन अदरक मेरा पिसा हुआ था, कितना मैं रिलैक्स हो गई ना लहसुन अदरक के पिसे। और ये दही है मेरा, इसके अंदर मैं ये चिकन मैरिनेट कर दूंगी। और जब बनाना हुआ थोड़ा सा निकाला और चिकन बना दिया, अलग से पैकेट बना दूंगी। अच्छा बाकी धनिया तो सारा ज़मीन में गिर गया, तो अब इस धनिया को मैं सुबह ही पीसूँगी। और ये हरा धनिया, और इसके मैं कटलेट और चिकन के कबाब तैयार करूँगी हरे धनिया से। अतिया पहले रोटी खावा ना, पहले किया समेटा, पहले तलो भी साफ कर। हाँ नहीं ये समेटेगी, फिर मुझे पता नहीं होगा ना इसने कहाँ की जगह कहाँ रखी है। तो इसी पहले खाना खाऊंगी, पहले खाना खा लो। हाँ अतिया पहले खाना खा के फिर मैं भी रोटी खा के ना, ठीक है। फिर असी तो मैं किचन सफा करता हूँ, ठीक है गाइस। फिर हम थोड़ी देर बाद चिकन मैरिनेट करते हो, खाना खाते हैं। ये बागले सेजने ये बागले सेज छोड़ो, सारी थोड़े देते हैं। तो ये गाइस हम 2 किलो भिगोते होते हैं कि हेल्पर बागलों की बहुत शौकीन है। हम बागले कहते हैं और आप लोग पता नहीं क्या कहते हैं। सेज छोड़ो
इसी सेजो और सुबह तोपा तक रख दो। ये मासी गई थी लस्सी का साग छोड़ना उससे। जैतून मासी का तंदूर भी जल गया है, जल चुका है। 4 दिन शदीद बारिश के बाद अल्हम्दुलिल्लाह आज सूरज निकल आ चुका है। हो गया अभी आ गया। हाँ बस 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 बस, बस। सारे डुलना को लोग बच गए। ओ ये देखा, ये 600 रुपये किलो है भाई, क्यों गिरा रहे हो? इथे ही तला रखो, इथे ही रखो। मसीहा सही है। ओ डोल सुन बस। अब ये तो जो रिटेट है ना जी, इन्हें छोड़ गया, छोड़ो मासी छोड़ के ऐसी। मैं और रतिया भी खाना खाएंगे। और ये गाइस आपको बेहतरीन एक टिप बताती हूँ, जब भी आप लोग को खांसी लगे तो उस खांसी के लिए आपने अदरक को कुटना। अदरक कुट के, अच्छा ये देखें ये मेरा और अतिया का खाना है, रेड लोबिया के साथ चावल, और ये अतिया के चावल जो हमारे कल के बचे हुए, लेकिन हम खाएंगे आज। अभी खाना कुछ नहीं बनाया क्योंकि हमने कहा सुबह रोज़ा होगा, तो अभी रोज़े की हम लोग तैयारी कर रहे थे कि अतियो कहना चिकन कैन क्या हो, ये चिकन में मैरिनेट करके मैं चिकन रख रही हूँ। और ये मैं आपको बताती हूँ कि खूब अच्छा ये कूट के, तो फिर इसको अच्छी तरह इसकी ठुकाई करके इंशाल्लाह फिर मैं आपको बताती हूँ कि शहद में इसको कैसे लेना है ना। इंशाल्लाह हर थोड़ी देर बाद छोटी सी इतनी सी चम्मच हो और खांसी ना आप उसको चाटते ना। अति हम तो के पांडे गंदे कर दिए, इसी भी खा करना थोड़ी सी खाओगे, थोड़ी बस फिर ज़्यादा होगी की ज़्यादा खैर है, तुम खा करती इतने। तो चलें गाइस, फिर आपको मैं बताती हूँ कि मैं इसको कैसे बनाती हूँ। ये इतनी खुलदा गाइस, ये है बिल्कुल प्योर माखी है, बिल्कुल प्योर माखी है। और ये करछी वाली की बोतल है, लेकिन ये माखी इसके अंदर असल है। अब ये देखें, ये मैंने अदरक कुटी है, अदरक को मैंने कूट के अब इसको मैं किसी से बोल के नहीं खुल रहा, किसी को बोल के मैं इसको खुलवाती हूँ। और गाइस फिर ये जो है इसके अंदर जाएगा शहद, तो इसके अंदर ये शहद जाएगा। फिर जिनको खांसी है ये वो पिएंगे, क्योंकि चेस्ट ख़राब है, गला ख़राब है और साथ में मूड भी ख़राब है, मूड ऑफ है। तो अब ये देखिए मेरा ये आखिरी नुस्खा है कि इंशाल्लाह मैं देखती हूँ, अल्लाह करे कि ये कामयाब हो जाए और इससे इनकी खांसी ठीक हो जाए। शुक्र है गाइस, खुल गया है अल्हम्दुलिल्लाह, ये खुल गया। और ये कांच की बोतल में शहद कभी मत डालिएगा, जो ख़ास चीज़ होती है ना, ये मेरी टिप है, उसको प्लास्टिक की बॉटल्स में डाला करें। और ये 2 बार मुझसे गिरते गिरते बचे, पता है। और अगर ये टह जुलदा और ये फुट जुलदी तो मड़ी तो शामत आ गई थी। फिर आप खुद सोचें गाइस कि इतना महंगा शहद में कांच ही कांच चला जाता तो मेरी तो बेइज्जती हो जानी थी, ठीक ठाक किस्म की बेइज्जती और माखी का आज अलग नुकसान। तो ये देखें, ये मैंने डाल दिया, इसने छाल मारी और छाल मार के ये आ गया जी इसके अंदर अदरक पानी में, अदरक का पानी है ये। और बीच में अदरक भी मैंने इतनी बारीक कुटी है, इतनी बारीक कुटी है कि बस कुटी है। चलें गाइस, अब हम इसको मिक्स करते हैं और पकड़ें इसके बाद, इसको पकड़ो चम्मच, ठीक 1 मिनट, ठीक है गाइस। प्लास्टिक की बोतल है ना, तो ये देखें गाइस, ये इसमें भी शहद है लेकिन ये नकली शहद है, ये शहद जम गया है लेकिन असली शहद भी जमता है, ठीक है। ये मैं सारा शहद इसमें डाल रही हूँ, क्योंकि अगर ये बोतल दूसरी बार मेरे हाथ से गिरी और ये टूट गई गाइस तो मैं तो बस गई काम से, ठीक है। ये मैंने सारा शहद इधर डाल दिया, ये ठीक है। तसल्ली रब्बी का बना इन्ना शाने का भी हाँ माई टेलीनार वो क्या होता है जी, वो क्या होता है वो चाक होता है कि लगता है या नहीं लगता है, तो तू कांदा तरीका हाँ तो इसको चेक करना, उधर तो बड़ा पैकेज पाया है तो पैकेज बड़ा ख़त्म हो गया। अभी क्या हाथ में होते जी, अरे बड़ी एकदम अरे मैं 5-7 दाढ़ी भी हुआ है, 5-6 दिहाड़े गए, वो 2 दिहाड़े में आज ही ख़त्म हो गया ना।
अब देखते हैं हाँ तू देख हुन मेरे आन हुई दियां हुन वो क्या दिन असा रोजे रखे ते दिहाड़ियां ही बड़ियां हो गई वो ये मिसाल होती है ना एक और काम कर वैसे पारो दौड़ के मगजीरे तक पैकेट आन के चाह दे हाँ चलो गोदामा चो मेहरबानी अब ये ज़ीरा नहीं सॉरी सूखा धनिया फिर इसके बाद मैं करूँगी ज़ीरा और बनाऊँगी चाट मसाला बहुत ज़्यादा चाट मसाला मैंने बनाना है क्योंकि मैंने कहा कि रोज़ों में ना गिफ्ट करूँगी ठीक है गाइस। ये देखिए गाइस ये बन रहे हैं आलू के कटलेट विद चिकन और ये धनिया है जो मैंने सारा धनिया पुदीना काट के ये चाट में आलू के चिकन कटलेट में और पकौड़ों में ये सब जाएगा और फिर अभी मैंने क्या क्या तैयारी की है तो वो इंशाल्लाह मैं आपको साथ साथ बताती रहूँगी। और अभी सुबह हो गई है बल्कि अब दोपहर होने वाली है और हम लोग ये देखें कि ये नौरस है और सर्दी है बाहर बहुत हसीन मौसम है और बारिश होने वाली है रात को भी बारिश हो गई थी बहुत ठंडे रोज़े हैं इंशाल्लाह। तो फिर मिलते हैं अगले व्लॉग में और बहुत बहुत रमज़ान की आपको बहुत मुबारक हो और अल्लाह आपके बहुत अच्छे रोज़े गुजरे हैं और हमारे भी बहुत अच्छे गुजरे हैं। तो इंशाल्लाह गाइस कोई गलती हो कोई व्लॉगिंग आपको पसंद ना आई हो या तो उसकी भी माफ़ी और मैंने भी आपको माफ़ किया आप भी मुझे माफ़ करें मेरे हर वो जो मुझे नापसंद कर रहे हैं वीडियोज़ में और हर वो जो मुझे पसंद कर रहे हैं जज़ाकल्लाह मुझे पसंद करने का और मुझे नापसंद करने का भी जज़ाकल्लाह। तो जलने वालों का मुंह काला और बाद में मैं दुआ करूँगी अल्लाह उनका मुंह गोरा हो जाए। अल्लाह हाफ़िज़।